हेलो फ्रेंड्स, दिवाली के बाद का जो स्मोक होता है या व्हीकल्स का पोल्यूशन या और किसी भी वजह से आपको इस समय में ब्रीदिंग की प्रॉब्लम आ रही है, तो आप मेरी बताई एक होम रेमेडीज़ को ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। इसके लिए आप 1 गिलास गुनगुने पानी को लेंगे और उसमें 3 से 4 पत्तियां पुदीने की लेंगे और आधा नींबू और आधा इंच अदरक का टुकड़ा, इन सबको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और फिर सुबह और साय यूज़ करते हैं तो इससे आपकी ब्रीदिंग की प्रॉब्लम जो है वो बहुत हद तक दूर हो जाएगी।